हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, जय भीम, व्हाट्सअप। हम धीरे धीरे करके हमारा सफर तय ही कर रहे थे। सिटी क्रॉस हो चुकी है हमारे से। हमने सिटी क्रॉस कर ली है, नागपुर सिटी। हम सिटी क्रॉस ही कर रहे थे तो हमारे को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। काफी दिक्कतें आ रही थी गाड़ी में हीटिंग प्रॉब्लम हो रही है और पानी भी लीकेज हो रहा था हमारी गाड़ी का, कूलेंट। हम मैकेनिक को बहुत ढूंढे लेकिन मैकेनिक तो कहीं मिला नहीं। हम कोशिश करेंगे कि आगे बनाए। अभी शाम भी होने वाली है, काफी दिक्कतें हो रही है, समझ नहीं आ रहा क्या करना क्या नहीं करना। गाड़ी हीट का प्रॉब्लम कुछ ज्यादा ही बढ़ रहा है, उतने में कूलेंट लीकेज भी हो गया।